يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. وإذا قال تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. محترم حاضرين جماعة اور پردہ نشین خواتین اسلام، ابھی میں خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ الاحزاب کی ایک آیت تلاوت کیا. انشاءاللہ اللہ رب العالمین کی توفیق اور اس کی مہربانی سے کچھ باتیں جو ہماری زندگی میں نہایت ہی ضروری ہے قرآن اور سنت کی روشنی میں بیان کی جائے گی. اللہ رب العالمین سے دعا ہے پاک پروردگار ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. حاضرین گرامی، جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ مہینہ ربیع الاول کا مہینہ شروع ہو چکا ہے. آج ربیع الاول کی دو تاریخ ہے اور جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ اسی مہینے میں ربیع الاول کی نو تاریخ میں پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئی تھی، آپ کی پیدائش ہوئی تھی اور اسی مناسبت سے لوگ ربیع الاول کے مہینے میں آپ کے پیدائش کے دن نہیں بلکہ آپ کے وفات کے دن 12 ربیع الاول کے دن آج کے دنیا بھر کے مسلمان خاص طور پر ہندوستانی مسلمان طرح طرح کے بدعات اور خرافات انجام دیتے ہیں اور ایسے ایسے کام کرتے ہیں جس کا دین سے شریعت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے کوئی میل نہیں کھاتا، کوئی جوڑ نہیں ہے. ایسے کام انجام دیتے ہیں جس کا تعلق شریعت سے نہیں ہے. جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں جو کام نہیں کیے ہیں، جن کاموں سے روکے ہیں، آپ کا نام لے کر آپ کی محبت کا دم بھرتے ہوئے وہ کام انجام دیتے ہیں، نعوذ باللہ کہ شیطان بھی شرما جائے. ایسے ایسے کام مسلمان آپ کا نام لے کر کرتے ہیں.
हाजिर निगरानी यकीनन प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिरसत आपका नबी बनाया जाना, आपका नबी बनाकर दुनिया वालों के लिए भेजना, पूरी इंसानियत के लिए, पूरी दुनिया के लिए, पूरे मखलूकात के लिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी आपकी बिरसत यकीनन बहुत बड़ी नियामत है। इतनी बड़ी नियामत कि उसकी जितनी भी कदर की जाए बहुत ही कम है। आज के खुतबे में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से जो तालीमात हमें मिलती हैं, तो आपकी जिंदगी हमारे लिए उसवा है, आपकी जिंदगी हमारे लिए नमूना है, आपकी जिंदगी हमारे लिए आइडियल है। हर मुसलमान के लिए, हर मुसलमान ही नहीं, हर इंसान के लिए प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी नमूना है, उसवा है। तो हम इंशाल्लाह उसी ताल्लुक से मुख्तसर बातें आप लोगों के सामने पेश करेंगे। हाजरीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल अहज़ाब के अंदर फरमाया, लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, यकीनन बेशक तुम्हारे लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में बेहतरीन नमूना है। हमारे लिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी नमूना है। हमें आपकी जिंदगी को नमूना बनाकर अपनी जिंदगी गुजारने की जरूरत है। हाज़िरे गिरामी, एक सवाल पैदा होता है कि दुनिया में हजारों लाखों करोड़ों इंसान हैं जो बड़े बड़े इंसान पैदा हुए, फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही को क्यों नमूना बनाने के लिए कहा? हमको क्यों हुक्म दिया अल्लाह ने कि नबी को नमूना बनाकर अपनी जिंदगी गुजारो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसवा बनाकर अपनी जिंदगी गुजारो, दूसरे तीसरे हजारों करोड़ों लोग हैं उनको नमूना बनाने का हुक्म नहीं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमूना बनाने का हुक्म है? क्यों? तो इस वजह से कि दुनिया में कोई ऐसे नहीं जो मुकम्मल हो, जो काबिल हो, जिनमें कोई ऐब ना हो, जिनमें कोई कमी ना हो, जिनमें कुछ ऐब ना हो, कोई नहीं। दुनिया में हर एक के पास, हर इंसान के अंदर कुछ ना कुछ कमी है, कुछ ना कुछ ऐब है, कुछ ना कुछ गलती है, कुछ ना कुछ खता है, मगर मेरे नबी प्यारे नबी हर एतबार से मुकम्मल नबी, हर एतबार से काबिल नबी। आपकी जिंदगी में कोई ऐब नहीं, आपकी जिंदगी में कोई नक्स नहीं, आपकी जिंदगी में कोई कमी नहीं। तो सबसे बढ़कर कामिल, सबसे बढ़कर मुकम्मल और जिसे नमूना बना जाता है वो ऐब से खाली होना जरूरी है। जिसे नमूना बना जाओ वो कमी से पाक होना जरूरी है, वो गलतियों से, वो खताओं से पाक होना जरूरी है। तो देखिए हमारे नबी, प्यारे नबी हर किस्म के ऐब से पाक, हर किस्म के खताओं से बचाना, हर किस्म की गलतियों और कमियों से पाक, सबके लिए मुकम्मल आपकी जिंदगी मुकम्मल और कामिल है। लिहाजा हर कोई प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नमूना बना सकते हैं। हाजिर निगरानी, दूसरी बात ये कि अल्लाह का हुक्म है कि नबी हमारे लिए नमूना है, मतलब नबी को नमूना बनाना ये फर्ज है। नबी को नमूना बनाना फर्ज है क्योंकि अल्लाह का हुक्म है। यही आयत जो सूरह अहज़ाब की है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة, يقينا تمہارے لیے نبی کے اندر بہترین نمونہ ہے۔ سورۃ النور کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا, فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنة او يصيبهم عذاب اليم۔ تو وہ لوگ جو نبی کو نمونہ نہیں بناتے بلکہ نبی کی مخالفت کرتے ہیں, ان لوگوں کو بچنا چاہیے, ڈرنا چاہیے कि कहीं इनको कोई फितना या कोई आजमाइश को न पकड़ ले या कोई दर्दनाक अजाब को न पकड़ ले। तो नबी को जो नमूना नहीं बनाते, नबी को जो नमूना नहीं बनाते, दुनिया की जिंदगी में उन्हें आजमाइश पकड़ लेगी और आखिरत में उनके लिए दर्दनाक अजाब होगा। इस वजह से हम सबको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमूना बनाना चाहिए। हाजिर ग्रामीण,
आप ही को रबूरा बनाना चाहिए इस वजह से भी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर बेशुमार दुरूस बेशुमार इबरतें और बेशुमार सबक हमारे लिए रख दिए हैं। आपकी जिंदगी के हर पल के अंदर कोई ना कोई हमारे लिए दर्स है, हमारे लिए इबरत है, हमारे लिए सबक है। आपके खाने पीने में हमारे लिए सबक है, आपके चलने फिरने में हमारे लिए सबक है, आपके सोने चांदने में हमारे लिए सबक है, आपके उठने बैठने में हमारे लिए सबक है, आपकी बात करने में हमारे लिए सबक है, आपकी खामोशी हमारे लिए सबक है, आपका देखना हमारे लिए सबक है, आपका सुनना हमारे लिए सबक है, आपकी शादी हमारे लिए सबक है, आपके बीवी बच्चों के साथ का सलूक हमारे लिए सबक है, आपका हर काम आपका हर अमल हमारे लिए हम सब के लिए सबक है। इस वजह से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही को नमूना बनाना चाहिए। और हाजिरीन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही को नमूना क्यों बनाना चाहिए? इस वजह से भी कि आप ही को नमूना बनाने में कामयाबी है और किसी शख्स को नमूना बनाने के लिए इंसान नाकाम होता है। आप तो नमूना बना लो, नमूना बना कर अपनी जिंदगी गुजारेगा तो दुनिया की जिंदगी में भी कामयाब और नाबाद होगा और आखिरत में उन्हें जन्नत की शक्ल में कामयाबी मिलेगी इंशाअल्लाह। तो आप तो नमूना बनाने में हमारे लिए कामयाबी है। और आखिरी बात कि आपको नमूना क्यों बनाना चाहिए? आपको नमूना इस वजह से बनाना ही चाहिए कि हमारे माशरा के अंदर हमारी सोसाइटी के अंदर हजारों तरह के लोग रहते हैं, हजारों पेशा वाले रहते हैं, हजारों जहन वाले रहते हैं, हजारों किस्म के सोच वाले रहते हैं और हर एक के लिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में नमूना है। एक बाप अगर नमूना चाहते हैं तो फातिमा की बाप प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में नमूना है। अगर कोई बीवी नमूना चाहती है तो आयशा के शौहर के अंदर उनके लिए नमूना है। अगर कोई नाना नमूना चाहते हैं तो हसन और हुसैन के नाना की जिंदगी में नमूना है। अगर कोई कमांडर नमूना बनाना चाहते हैं तो जंगे बदर और जंगे उहद और जंगे खंदक के कमांडर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में नमूना है। अगर कोई काजी नमूना अपने जगह नमूना बनाना चाहते हैं तो मदीने के अंदर फैसला करने वाले प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में नमूना है। अगर कोई इमाम नमूना बनाना चाहते हैं तो मस्जिद नबवी के पहले इमाम की जिंदगी में एक नमूना है। जिंदगी के हर गोशे में, जिंदगी के हर शख्स में, जिंदगी के हर गोशे में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में नमूना है। और कोई ऐसा शख्स दुनिया में नहीं कि हर कोई उनको नमूना बना सके, हर कोई उनको नमूना बना सके। दुनिया में कोई और शख्स से वैसे नहीं है। इस वजह से हर शख्स के लिए नमूना प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में। इस वजह से हम में से हर एक को चाहिए कि जिंदगी में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमूना बनाए। हाजिरीन अभी सवाल होता कि किन चीजों में हम आपको नमूना बनाए, किन चीजों में नमूना बनाए? याद रखें मैंने अपने अभी बताया कि जिंदगी के हर गोशे में, जिंदगी के हर पहलू में, जिंदगी के हर तरीके में, खुशी में भी गमी में भी, हर चीज में, हर काम में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमूना है। और कोई भी शख्स अपने किसी परेशानी में देखेगा तो प्यारे सभी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमूना नजर आएंगे कि परेशानी में किस तरह प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। कोई शख्स जो खुश है, अगर खुशी खुशहाल इंसान देखेगा तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पाएगा कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशहाली में किस तरह नमूना है। तो हर चीज में नमूना है। कुछ चीजें मैं आपके सामने बयान करता हूँ, बिलखसूस वो चीजें जो अखलाक से उतार देते हैं। यही चीजें आज के खुतबे में उसे मैंने बताया कि हर चीज में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का होना है, खासतौर पर अखलाक से। आज मुसलमान के ताल्लुक से, आज मुसलमान के ताल्लुक से ठिकाने दीजिए। अरे बहुत अफसोस होता है कि अगर कोई अखलाक की गिरावट किसी कौम के अंदर आज मौजूद है तो हम है। कोई अखलाक में हमारी मिसाल कहीं नहीं है, झूठ में हमारी मिसाल कहीं नहीं है, लोगों को तकलीफ देने में, जुल्म करने में हमारी मिसाल कहीं और नहीं है, धोखा देने में, नाज मिलना हमारी मिसाल कहीं और नहीं है, किसी को पाप करने, किसी को काम काज करने में हमारी मिसाल कहीं नहीं है। आज
करती है, दुनिया हमें बुरी मिसाल से याद करती है। और देखिए हमारे नबी कैसे थे, नमूना हमको नबी को बनाना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि लम यकुन फाहिशन मुतफहिशन वला सखारन फिल अस्वाक वला यजजी बिस्सैयति सैया वलाकिन याफू व यशफू। कि वो नबी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रात हफीज वही गई है, वो तौरात के अंदर मौजूद है, वो इंजील के अंदर मौजूद है। आपका साफ तौरात और इंजील के अंदर बयान किया गया, कहा गया है कि लम यकुन फाहिशन, वो नबी जो आएंगे फाहिश नहीं होंगे, फाहिश बात करने वाले नहीं होंगे। वरा सखारन फिल अस्वाक, बाजारों में बुरे अल्फाज कहते हुए नहीं फिरेंगे। वरा यजजी बिस्सैयति सैया, बुराई का बदला बुराई से नहीं देंगे, बुराई का बदला अच्छाई से देंगे, बुराई का बदला अच्छाई से देंगे। और वो नबी ऐसे होंगे कि बुराई का बदला अच्छाई से देंगे, वो पत्थर का बदला फूल से देंगे, ऐसे नबी होंगे। हमेशा दरगुजर करेंगे, हमेशा माफ करने वाले होंगे। एक प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में आपके अखलाक हमारे लिए मिसाल और नमूना है। वो सफिया रजी अल्लाह अन्हा जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी है, सफिया रजी अल्लाह अन्हा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी है, यहूदी थी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे शादी फरमाई। सफिया कहती है और बीवी से ज्यादा शौहर को कौन जानने वाला होता है, सबसे ज्यादा शौहर के अखलाक को बीवी जानती है, बीवी समझती है, क्योंकि दिनों रात उनके साथ रहती है बीवी। हजरत सफिया रजी अल्लाह अन्हा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चारों से फरमाती है, ما رأيت أحدا أحسن خلقا من رسول الله صلى الله عليه وسلم، بين النبي صلى الله عليه وسلم سے بڑھ کر کسی اور کو بہترین اخلاق والا نہیں پایا، آپ سے بہترین اخلاق والا دنیا میں کوئی نہیں گزرے۔ اللہ رب العالمین نے آپ کے اخلاق کی، آپ کے اخلاق کی تعریف کر کے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا اخلاق کے سب سے اونچے درجہ پر فائز ہوا ہوتا، ہر مسلمان کے لیے آپ کے اخلاق ہمارے لیے نمونہ ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ چھوٹے سے بچے تھے، بالکل چھوٹا سا بچہ، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کی ابو کی امی ام سلیم رضی اللہ عنہا، وہ حضرت انس کو پکڑ کر لائے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول، یہ میرا بیٹا ہے، اسے آپ اپنا خادم کے طور پر قبول فرمائیں۔ خدمت کرنے کے لیے حضرت انس فرماتے ہیں کہ میں نے 10 سال تک پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی، آپ کے ساتھ میں 10 سال تک رہا، اور میں نے آپ کبھی آپ کسی کام کے لیے کہتے وہ کام میں نہیں کرتا، کبھی آپ کسی کام کے لیے نہیں کہتے اور میں وہ کام کر دیتا، مگر دونوں نبی پیارے نبی نے کبھی 10 سال کے اندر یہ نہیں کہا۔ انس میں نے تمہیں یہ کرنے کے لیے کہا تھا، تم نے کیوں نہیں کیا؟ انس میں نے تمہیں کام کرنے کے لیے نہیں کہا تھا، تم نے کیوں کیا؟ اتنا بھی نہیں، مارنا ڈانٹنا یہ تو بہت دور کی بات ہے، مارنا اور ڈانٹنا تو بہت دور کی بات ہے۔ انس تم نے یہ کیوں کر دیا؟ کبھی میں نے کرنے کے لیے نہیں کہا تھا۔ انس تم نے یہ کیوں نہیں کیا؟ میں نے کرنے کے لیے کہا تھا۔ حضرت انس فرماتے ہیں کہ سنیے، والله لقد خلقت صلى الله عليه وسلم 9 سنين ما علمته قال لي شيئا سمعته سمعته لما فعلت، میں کچھ کر دیتا آپ نے کبھی نہیں کہا، لما فعلت انس تم نے یہ کیوں کر دیا؟ اور میں کوئی کام چھوڑ دیتا تو پیارے نبی نے کبھی نہیں کہا اللہ فعلت تم نے کیوں نہیں کی؟ 10 سال کی زندگی میں کبھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انس کو ڈانٹے نہیں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کا ایک پہلو ہوتا ہے عفو، در گزر کر دینا، کسی کو معاف کر دینا، بدلہ لینے کی طاقت اور قوت رہنے کے باوجود انسان معاف کر کرتا ہے، جب کمزور ہوتا ہے بدلہ نہیں لے سکتا تو کہتا چھوڑو معاف کر دیا، نہیں، بدلہ لینے کی طاقت ہو، انتقام لینے کی طاقت اور قوت ہو، پھر بھی انسان در گزر کر دے، معاف اسے معافی کہا جاتا ہے۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زندگی میں کبھی کسی سے طاقت رکھنے کے باوجود
अरे वो 15 की दूर की बात है, जो जाने दुश्मन थे, जो जाने दुश्मन थे, जो कत्ल के काबिल थे, ऐसे को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आलम काफी का इलाज फरमाया। अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह आले इमरान के अंदर फरमाया, فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ। اے نبی اللہ کی رحمت اور اس کی مہربانی کی وجہ سے آپ انتہائی نرم دل ہیں، نرمی اختیار کرتے ہیں، اور اگر آپ سخت زبان ہوتے، سخت دل ہوتے تو آپ کے پاس یہ مکہ والے کوئی نہ ہوتے، سب ہار جاتے۔ اللہ نے گواہی دی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نرمی کی اور آپ کے معافی کی۔ پھر سے انس رضی اللہ عنہ کی بات آئی، انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معافی کے تعلق سے، اللہ اکبر، كنت امشي مع النبي صلى الله عليه وسلم وعليه برد نجراني غليظ الحاشيه، فادركه عربي فجلبه جلبه شديده حتى نظرته الى عاتق النبي قد اثرت به عاشق الرضا من شده جذبته. حضرت انس رضي الله عنه فرماتي ہیں کہ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چل رہا تھا، آج ایک چادر والے ہوئے تھے اور اس چادر کا جو کنارہ تھا، اس کا جو بارڈر تھا، وہ انتہائی سخت تھا، سخت تھا۔ ایک دیہاتی آیا، ایک دیہاتی آیا اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر کو پکڑ کر کھینچا اور اتنے سختی کے ساتھ کھینچا کہ اس چادر کے کنارے کی سختی کے نشان آپ کی نظر تک پڑ گئے۔ اور اس نے کہا، اس نے کہا، مرلی من مال اللہ الذی عندک، اے محمد اللہ کا مال جو آپ کے پاس ہے مجھے دو۔ کتنی بدسلوکی نبیوں کے سردار کے ساتھ، چادر پکڑ کر کھینچا کہ آپ کے قدموں پر نشان آ گئے زخم کے، اور اس پر کہا اس نے کہ آپ کے پاس جو اللہ کا مال ہے اسے مجھے دو۔ اللہ اکبر، ہم ہوتے تو اس کے ساتھ کیا سلوک کرتے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس فرماتے ہیں کہ فالتفت الیہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دور کر دیکھے اس کی طرف اور فرمایا کہ آپ کو مسکرایا، آپ نے مسکرایا، ثم امر له بالعطاء، اور صحابہ سے کہا کہ ان کو کچھ دے کر بھیج دو۔ اللہ اکبر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندگی میں کسی کے لیے بدلہ نہیں لیے، کسی کو بلا بھلا نہیں کیے، کسی کو گالی گلوچ نہیں کیے، کسی کے ساتھ ساتھ سخت کلامی نہیں کیے، کسی کو ڈانٹنا ٹپکنا تو بہت دور کی بات ہے، یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہمارے لیے نمونہ ہے کہ طاقت کے باوجود، طاقت کے باوجود ہم چھوٹوں کو بھی معاف کر دیں، درگزر کر دیں، ان کی غلطیوں کو معاف کر دیں۔ والعارفین عن الناس، اللہ رب العالمین نے مومن بندوں کے تعلق سے فرمایا کہ یہ لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں، درگزر کر دیتے ہیں۔ حاضرین، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اخلاقی اعتبار سے آج کی اس دور میں خاص طور پر ایک بہت بڑا نمونہ اور ایک بہت بڑا اسوہ یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں انتہائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ حیا والے تھے۔ آج بھی حیائی کا دور ہے، بے شرمی کا دور ہے، آج بھی حیائی انتہا پر پہنچ چکی ہے۔ دوستو، نوجوان اور بچیاں، بچیاں، نوجوان لڑکیاں اور لڑکیاں بے حیائی کے حد کو پار کر چکے ہیں۔ نعوذ باللہ، سب نعوذ باللہ، ان کے کپڑے، ان کا لباس، ان کا رہن سہن، ان کا لائف اسٹائل سب یہود اور نصارہ کے حد سے پار کر چکے ہیں۔ بے حیائی کی حد ہو گئی ہے، بے حیائی کی اس دور میں، جبکہ بے حیائی کے برے نتائج آئے ہیں۔ آپ جانتے ہیں ہندوستان میں ہر دن کئی سو زیادہ جرم کے واقعات ہوتے ہیں، اور آج بیان کر رہے ہیں وہ لوگ جو اسلام کو برا کہتے تھے، وہ لوگ تختیا لے کر نکل رہے ہیں کہ اسلام کے اندر زانی کو کس طرح پتھر مار کر سزا دی جاتی ہے۔ آج اسی سزا کو باہر کیا ہے، دشمن اسلام کو زانی کے لیے سزا مقرر کیا ہے، وہ سزا کا ڈیمانڈ آج دشمن کر رہا ہے۔ یہ سب کیوں؟ بے حیائی کی وجہ سے، بے حیائی کی وجہ سے۔ آپ اپنے گھر میں دیکھو کتنی بے حیائی ہے، باہر دیکھنے کی ضرورت نہیں، آپ اپنے بچوں کا لباس دیکھو، آپ اپنی بیویوں کا لباس دیکھو،
किस कदर चुस्त है, किस कदर तेज है, किस कदर कचरा है, किस कदर बेहया वाला लिबास है। घर के अंदर देखो तो मालूम हो जाएगा कि मेरे घर में भी बेहयाली आ गई है। बेहयाली के इस दौर में मेरे नबी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतरीन नमूना। अल्लाह अकबर। क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नौजवान लड़की अपने पर्दों की हालत में जिस तरह शर्म करती है उस तरह प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा शर्मीले थे। इस तरह शर्मीले थे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। किसी चीज को देखते जो नापसंदीदा काम हो तो ये देखते तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे से मालूम हो जाता, आपके चेहरे से मालूम हो जाता ये काम अच्छा नहीं है। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इत्तेहाई शर्मीले थे, इत्तेहाई हलाल थे। आज इस दौर में हमको हया के जेवर से अपने आप को हया के जेवर से हमको जो है रोशनास कराने की जरूरत है। पहले नबियों के कलाम में से कलाम है जिसे शरीयत ने बाकी रखा है कि इदा लम तस्तही फसना माशे, अगर तेरे अंदर हया नहीं है तो तू जो चाहे कर, तेरे और कुत्ते बिल्ली में कुछ फर्क नहीं। हया नहीं है तो तेरे अंदर और कुत्ते बिल्ली में कुछ फर्क नहीं है, जो चाहे कहा चाहे कर, क्योंकि हया ये ऐसी चीज है जो इंसान को बुराई से रोकती है। हया नहीं तो इंसान कहीं भी माँ बाप के सामने भी अगर ये हरकतें करेगा उसके लिए उसके अंदर हया नहीं है। तो हया के जेवर को उससे अपने आप को हर तक की जरूरत है। हाजरीन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में हमारे लिए जो बहुत सारे अखलाकी नमूना है उनमें से बहुत बड़ा नमूना है शफकत और मेहरबानी करना, रहम करना, मेहरबानी करना, शफकत करना। आज सख्ती का दौर है, इंसान मुख्तलिफ चीजों में फंस कर उसकी जिंदगी इस तरह हैरान हो गई है। ट्रैफिक की परेशानी, मोबाइल की परेशानी, इंटरनेट की परेशानी, बीवी बच्चों की परेशानी, हर तरह की परेशानी की वजह से इंसान का ज़हन और दिमाग चिड़चिड़ा हो गया है और बात बात में वो गुस्सा करता है और उसके अंदर से ग्रहण खत्म हो जाता है। और टीवी के सीरियल मुख्तलिफ किस्म के गेम्स ऐसे आज हमारे नौजवानों में चल पा रहे हैं कि उन गेम्स में उन सीरियल्स में बाकायदा सख्ती सिखाई जाती है, गाली देना, मारना, लाल ताल करना, बाकायदा ऐसे गेम्स हैं जिसमें सिखाया जाता है। ऐसे दौर में रहम का वादा कब हो रहा है, मेहरबानी और शफ़क़त का वादा इंसान से कब हो रहा है। ऐसे वक्त में हमको अपने नबी की तरफ देखना चाहिए कि मेरे नबी प्यारे नबी किस तरह मेहरबान थे, किस तरह शफ़क़त करते थे, किस तरह मेहरबानी फरमाते थे। चुनांचे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह अल-अंबिया के अंदर फरमाया वमा अरसलनाके इल्ला रहमतन लिल आलमीन, ऐ नबी हमने रहमतन लिल आलमीन बनाकर भेजा, सारे जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। सारे जहानों से क्या मतलब है, इंसानों के लिए भी रहमत बनाकर भेजा, इंसानों में मर्दों के लिए भी रहमत बनाकर भेजा, औरतों के लिए भी रहमत बनाकर भेजा, बेटों के लिए भी रहमत बनाकर भेजा, बेटियों के लिए भी रहमत बनाकर भेजा, बहुओं के लिए भी रहमत बनाकर भेजा, सास के लिए भी रहमत बनाकर भेजा, गैर मुसलमानों के लिए भी रहमत बनाकर भेजा, गैर मुस्लिम के लिए भी रहमत बनाकर भेजा, हयात के लिए अपनी जिंदगी में दिखाया आप हर एक के लिए रहमत है, आप किसी के लिए जहमत नहीं है, आप हर एक के लिए रहमत है। इस पर गुफ्तगू बहुत लंबी चलेगी इंशाअल्लाह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत और मेहरबानी कहां कहां थी, एक वाकया सुनाता हूं दोस्तों। हमारे वजीद सूरह मायदा की आयत है,
ईसाइयों के कारण से कहा था अल्लाह रब्बुल आलमीन से, तो तू अगर इनको सजा दे आजाद दे तो आजाद देना तेरा हक है, आजाद देना तेरा हक है। नमाज के रात का वक्त है, तहज्जुद की नमाज के लिए खड़े हुए पूरी रात तहज्जुद में नबी इस हाल को कहा कि तहज्जुद हो जाए तो बेटा पूछा गया आपको भी ना किसी आयत को दोहराते रहे पढ़ते रहे, तो आपने फरमाया कि मैं इस आयत को पढ़ पढ़कर साल दो की शफाअत उम्मती फअतादीहा वही नाजिलत इंशाअल्लाह मेरा अल्लाह इशाक बिल्लाह इशाया कि मैंने अपने रब से मेरी उम्मत के लिए सिफारिश की, सिफारिश का उनको मैंने अपने उम्मत के लिए मांगा और मेरे रब ने मुझे मेरी उम्मत के लिए उनके गुनाहों को बख्शने के लिए अल्लाह ने मुझे सिफारिश का हक दिया। एक शख्स आग जलाता है, रात के अंधेरे में आग जलाने की वजह से कीड़े पतंगे उस आग के ऊपर उस आग के अंदर आकर गिरते अपने आप को जला लेते हैं। मेरी मिसाल उसी तरह है, जहन्नम की आग जल रही है, जहन्नम की आग जल रही है और तुम बस हम करीम से जहन्नम की तरफ लपक रहे हो और मैं हर एक की कमर पकड़ पकड़ कर उस जहन्नम की आग से बचा रहा हूँ। ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ थी, ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने 10,000 सहाबा के साथ मक्का के अंदर दाखिल होते। मक्का वाले डरे सहमे, आज मक्का फतह हो रहा, आज मक्का फतह हो रहा, आज मक्का बतुल्ला मक्का से पाक होगा, आज मक्का मुसलमानों के हाथ में आएगा। कैसा मौका था फखर का, इस मौके पर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के के दाखिल होते हैं और आप ऊँटनी पर सवार है और आपकी ठुड्डी ऊँटनी पर लग रही है, अरे सर झुका हुआ है, सर झुका हुआ है, कोई खबर नहीं, कोई तकबो नहीं। ऐसे मौके पर भी हाजिर गिरामी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तवज्जो, आपकी आजिजी की मिसाल देखना हो तो देखिए
इसलिए कि आप बच्चे रास्ते में खेलते होते आप वहां से गुजरते छोटे छोटे बच्चों का सलाम करते अल्लाह का इसे आजिजी कहते हैं। प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास फिर लौंडी आती आपका हाथ पकड़ के ले जाती जहाँ चाहती अपना काम कराती हम छोड़ के जाती ये आजिजी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी। नबियों के सरदार के जूते फट जाते अपने हाथों से जूते को ढक लेते प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़े फट जाते अपने हाथ से सी लेते प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरी का दूध खुद अपने हाथों से निकालते मिसकीनों के साथ गरीबों के साथ फकीरों के साथ यतीमों के साथ बेवाओं के साथ बैठ कर वक्त गुजारते प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेवाओं के यतीमों के फकीरों के मोहताज के हाथ पर जख्म की पूरी फरमाते कोई बीमार पड़ते प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंच जाते किस कोई इंतकाल फरमाते उनके जनाजे में शरीक होते मामूली से मामूली दावत होती और ऐसा खाना होता जिसमें सड़ा गला खाना हो जिसमें बदबू आ रही हो ऐसी दावत होती तो भी मेरे नबी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस दावत को कबूल फरमाते। ऐसा नहीं कि मालदार की दावत है तो चलो गरीब की दावत है तो उसे चट कर उसे जो है मत जाओ ऐसा नहीं करते कि आज इसी एक के सारे ये तवाज़ो की आलामत थी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया था वफ़िज़ जनाहक लिमन तबअक मिन अल-मुमिनीन आप मोमिनीन के लिए आप नरम हो जाइए अपने आप को आजिज कर दीजिए। हाजिर गिरामी ये कुछ मिसालें हैं जो हम सब के लिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में वगरना वगरना आप मैंने बताया आप जिंदगी के किसी भी मोड़ में फिर कर देखिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ हमको नबूवत मिल जाएगा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में। और इसी बात की जरूरत है कि हम इस मौके पर बात करें एक आजम करें कि हमारी जिंदगी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमूना बनाकर हमारी जिंदगी गुजरेगी इंशाअल्लाह। अगर हम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमूना बनाकर अपनी जिंदगी गुजारेंगे तो हम दुनिया में भी कामयाब होंगे और आखिरत में भी कामयाब होंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है प्यार करो दिया हम सबको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमूना बनाकर अपनी जिंदगी गुजारने की रब हमें तौफीक अता फरमाए। आमीन। आखिर दुआ और आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।